સુરતના સ્લમ વિસ્તારોમાં હાલ તબીબો ફૂલી ફાલી રહ્યા છે હાલમાં કોરોનાની મહામારી વચ્ચે રાત્રે બે કલાકે દારૂના નશામાં ક્લિનિક ચલાવતો બોગસ ડોક્ટર હતો તો નકલી ડિગ્રી બતાવનાર બોગસ ડોક્ટર પોતે ભાજપમાં હોવાનું અને છેલ્લા અઢાર વર્ષથી ક્લિનિક ચલાવતો હોવાનું જણાવી ધમકી આપતા પોલીસને બોલાવી તેને સોંપવામાં આવ્યો છે હાલ ગુજરાતમાં જાણે સત્તા પક્ષનો નામ લઈ કેટલાક અસામાજિક તત્વો બેફામ મળી રહ્યા છે ત્યારે હવે તો નકલી ડૉક્ટરો પણ ભાજપનું નામ લેતા થઈ જવા પામ્યા છે વાત છે સુરતના પાંડેસરાની પાંડેસરાના હાઉસિંગ ખાતે આવેલા આરાધ્ય ક્લિનિક પર આમ આદમી પાર્ટીનો કાર્યકર ગૌતમ પટેલ રાત્રે બે કલાકે ગયો હતો જ્યારે તેને ડૉક્ટરની ડિગ્રી અંગે પૂછતા ડૉક્ટરે કહ્યું હતું કે હું ભાજપમાં છું સુરત અંબાનગર ખાતે આવેલી કાર્યાલયની છત્રછા હેઠળ દવાખાનું ચલાવું છું તમે તેના વિરુદ્ધ કોઈ કાર્ય કરાશે તો પૂરો કરી દેશે તેવી ધમકી પણ આપી હતી જેની તાત્કાલિક આપના કાર્યકર ગૌતમે પોલીસને આ બાબતની જાણ કરી હતી અને પોલીસ આવી ડોક્ટરની અટકાયત કરી તે દારૂ અને નશા હોવાનું સામે આવ્યું હતું તો તેની ડિગ્રીની ખરાઈ કરતા તે બોગો સોનું બહાર પોલીસે તેની અટકાયત કરી હાલ તપાસ હાથ ધરી છે તમારી પાસે ડિગ્રી ક્યાં આવી ભાઈ સાહેબ बोला बीएमएस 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 मतलब उसका फुल फॉर्म क्या होता है भाई साहब मुझे नहीं मालूम नहीं नहीं आपको मालूम होगा ना आपके लिखा... पास में डिग्री है मुझे नहीं मालूम दे है ना भाई है, अरे तो. मुझे नहीं मालूम है ना मैं आपको बता रहा हूँ तो तो आपके पास में जो डिग्री है वो मुझे चला बताओ पुलिस चला जा चला जा नहीं तो चला जा नहीं तो नहीं तो हो क्या खराब होगा मतलब आप मार डालोगे मुझे मैं मार नहीं तो मैं दो बजे दुकान खोला क्यों? हाँ तो मैं यही बता रहा हूँ कि आप अगर दारू पी के अगर आप सोए हुए हो तो मुझे यही समझ में नहीं आ रहा है कि मतलब आपका पास में डिग्री क्या है मुझे नहीं मालूम है अरे तो मैं वही बता रहा हूँ आपके पर, पास में कौन सी डिग्री है मुझे आप बताओगे ना मुझे आप बताओगे ना मुझे नहीं आता है ना कोई नई डिग्री है वो तो आस्था क्लिनिक लिखा है कोई डिग्री नहीं, उस पर, इस पर, इस पर नहीं, डिग्री नहीं है उस पर डिग्री नहीं लिखा है मैं क्या बोल रहा हूँ आपके पास में डिग्री क्या है अरे तो जाना बड़ा अरे तो मैं आपको वही बता रहा हूँ की आपके पास में डिग्री क्या है भाई साहब आपके पास कोई डिग्री क्या है आम आदमी पार्टी है, तो चलेगा सही बात है तो मैं आम आदमी पार्टी से हूँ लेकिन मुझे नहीं मालूम है आप कौन सी डिग्री लेके बैठे हो रात को दो बजे बैठे हो आप तो दो बजे बैठा तो मेरे काम था। हाँ तो मुझे वही मैं पूछ तो तो रहा हूँ हाँ तो मैं वही पूछ रहा हूँ की आप कौन सी डिग्री लेके बैठे हो मुझे बताओ डिग्री कौन सी डिग्री है मतलब आप बिना डिग्री आ, पे मतलब किसी का इलाज करते हो अठारह साल से हूँ अठारह साल अठारह साल आप बिना डिग्री पे कौन सी जगह पे इसी जगह पे आप इसी जगह पे आप अठारह साल से आप ये कर रहे हो आपने किसी को पुलिस ने नहीं रोका कोई मेडिकल वाले ने नहीं रोका कुछ नहीं रोका तेरा दवाई क्या क्या मुझे नहीं मालूम है भाई साहब मतलब क्या मेरा भाई साहब मैं नहीं बीमार मैं मैं नहीं बीमार हूँ मैं बीमार नहीं हूँ मतलब आप मुझे मारोगे ऐसा बोल रहे हो नहीं नहीं, नहीं नहीं आप तो मुझे ये बोल रहा हूँ मतलब दवा करोगे मतलब आप मुझे मारोगे नहीं नहीं मतलब आप मुझे मारोगे ऐसा मैं ये बोल रहा हूँ आप मुझे मारोगे मतलब तू इसको नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ तोड़ देगा क्या मोबाइल तोड़ दोगे आप मोबाइल तोड़ेगा पक्का आप मोबाइल तोड़ दोगे मेरा मतलब हाँ आप गलत हो और आप मेरा मोबाइल तोड़ दोगे दो, दो सलाह बोल मैं क्या बोल रहा हूँ आप मेरा मोबाइल तोड़ दोगे ऐसा तो आप क्यों आप अरे मैं यही बोल रहा हूँ कि मतलब आप मेरा मोबाइल तोड़ दोगे मतलब आपके पास में डिग्री क्या है वो आप मुझे तो बताओ बोर्ड में लिखा है ले जा। मुझे मैं आपको अरे आपको नहीं है चला जा आपके पास में डिग्री क्या है चला जा आपके पास में डिग्री क्या है आपके पास में डिग्री नहीं है फिर भी आप चला रहे हो और आप चल रहे हो કોરોના ની મહામારી દરમિયાન શ્રમજીવી અને ગરીબોના આરોગ્ય સાથે ચેડા કરનારા આવા લેભાગ ઉઠવે તબીબો સામે તાત્કાલિક આરોગ્ય વિભાગે પગલા લેવા જોઈએ તેવી માંગ ઉઠવા પામી છે